नमस्कार दोस्तों। अगर आपके व्हाट्सएप पर कोई भी नोटिफिकेशन व्हाट्सएप का आता है, बेसिकली कोई मैसेज वगैरह आता है तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन आता है, आपको साउंड नहीं सुनाई पड़ता है, नोटिफिकेशन जो साउंड है वो नहीं बजता है। इसके लिए आपको क्या करना है, कैसे आप इसको सही कर सकते हैं। सबसे पहले आप खोल लीजिए अपना व्हाट्सएप, और व्हाट्सएप खोलने के बाद आप साइड में 3 डॉट्स पे क्लिक करके जब सेटिंग्स में जाएंगे तो आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपको सेलेक्ट कर लेना है ये नोटिफिकेशंस का ऑप्शन। नोटिफिकेशंस पे जब आप क्लिक करेंगे तो इस टाइप का कुछ यहाँ पे दिखेगा। आपको यहाँ पे देख सकते हैं मैसेजेस के नीचे लिखा है नोटिफिकेशन टोन, यहाँ पे सेलेक्ट है साइलेंट। आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे दिखा रहा है साइलेंट, तो आप इसका मतलब ऐसे ही नहीं बजेगी। अब आपको क्या करना है, इस पर आपको क्लिक करना है, और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे थीम्स पे क्लिक करना है। ठीक है, अगर आप कोई और लगाना चाहते हैं रिंगटोन लाइक म्यूज़िक से, या फिर आपके फाइल मैनेजर में कहीं पे कोई पड़ी है आप वो लगाना चाहते हैं, तो आप इस पर क्लिक करके भी डायरेक्ट से वहाँ से लगा सकते हैं, सेट कर सकते हैं। ठीक है, अदरवाइज़ आप यहाँ पे थीम्स पे क्लिक करिए, और थीम्स पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको नोटिफिकेशन साउंड्स बहुत सारे दिख जाएंगे। आप चाहें तो ये सेट करें, सेलेक्ट करके क्लिक करके। ठीक है, अदरवाइज़ आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको यहाँ पे दिखेगा नोटिफिकेशंस। ठीक है, तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए। ठीक है, इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सिस्टम का जो डिफ़ॉल्ट साउंड होगा, जो भी आपने नोटिफिकेशन के लिए लगा रखा होगा सेटिंग से, वो यहाँ पे बजने लगेगा। ठीक है, जब भी आपका नोटिफिकेशन वगैरह आएगा तो वो साउंड आपका बजेगा। ठीक है, तो आई होप कि आप जान गए होंगे कि अगर आपके व्हाट्सएप पे कोई भी मैसेज आता है तो वो आपका जो है नोटिफिकेशन टोन नहीं बजता है, तो आप इसको कैसे सेट कर सकते हैं। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।